A very good morning, 12th class. How are you, students, beta? I hope you are fine. And students, most welcome in your online classes. And today, we will continue your chapter, Government Budget and the Economy. So, students, in this chapter, we have discussed meaning of government budget. Features is also, you people have clear. Then after objectives of the government budget, we have various objective like economic growth, reallocation of resources, and if we are talking about in next one, this is generation of employment, which is very, very important, economic stability, reducing inequality of income and wealth, management of public enterprise. And last one, efficiency and transparency in government economic. So students, these objectives we have discussed in earlier. Next one, components of government budget, which is very, very important. I hope you people are aware that there are how many type components? There are two components, that is revenue budget and capital budget. So students, revenue budget be divided aapka two parts mein, that is revenue receipts and revenue expenditure, and on the other hand capital receipts and capital expenditure. So revenue receipts bhi aap logo ne padhi. Revenue receipts are those receipts in which neither create a liability or nor lead to reduction in assets are called revenue receipts. Getting students, आप लोगों ने रिवेन्यू रिसिप्ट के पार्ट पढ़े थे. दीज आर टू टाइप, दैट इज रिसिप्ट फ्रॉम टैक्स रिवेन्यू एंड रिसिप्ट फ्रॉम नॉन टैक्स रिवेन्यू. सो वी हैव डिस्कस दीज थिंग्स इन प्रीवियस वीडियो. टैक्स भी पढ़ा आप लोगों ने, विच इज अ कंपल्सरी पेमेंट बाय द गवर्नमेंट, एंड टाइप ऑफ टैक्स. देर आर टू टाइप ऑफ टैक्स, दैट इज डायरेक्ट टैक्स एंड इनडायरेक्ट टैक्स. So students, we have discussed all these things, difference between indirect tax and direct tax, that is indirect tax is shifted nature, ye goods and services pe lagta hai, direct tax imposed on person hota hai, it is not shiftable, etc. We have discussed these things. Then after we have discussed receipt from non-tax revenue. So students, there are some non-tax revenue, revenue receipt, that is interest, jo government ka interest aata hai. Iske alawa, you can see in next, that is profit and dividend, jitni bhi government ki companies hain like BHEL, Indian Railway, LIC, all these things you can see here. This is the dividend, fees jitni government collect karti hain, like tax, income tax, court fees, registration fees, etc., license fees, all these things, fine and penalty, estate mein wo sari property jo illegal aap logo ka it refer to claim the government of property of a person who die without leaving behind any legal heir. Koi uska agar legally कोई लीगल यहाँ पर अगर उसका कोई वारिस नहीं होता, यू कैन से. नेक्स्ट, गिफ्ट एंड डोनेशन, दिस इज आल्सो वी हैव क्लियर. दीज ऑल थिंग्स रिलेटेड टू नॉन टैक्स और स्पेशल असिस्मेंट, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट रेफर टू पेमेंट मेड बाय ओनर ऑफ दोज प्रॉपर्टी हुज वैल्यू हैज एप्रिशिएटेड ड्यू टू डेवलपमेंटल एक्टिविटी ऑफ द गवर्नमेंट. जैसे कहीं पे मेट्रो स्टेशन बन रही है तो उसका डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट रिकवर करेगी. स्टूडेंट्स, आफ्टर दिस वी हैव डिस्कस इन दिस कैपिटल रिसिप्ट्स. बेटा कैपिटल रिसिप्ट्स कौन सी होती हैं? कैपिटल रिसिप्ट द रिसिप्ट ऑफ द गवर्नमेंट विच क्रिएट लाइबिलिटी, जो लाइबिलिटी क्रिएट करती है, रिड्यूस फाइनेंशियल एसेट्स. गेटिंग? सो इसकी दो फीचर्स होनी चाहिए. फर्स्ट तो ये है कि रिसिप्ट में क्रिएट लाइबिलिटी फॉर द गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट पे ऐसी इनकम आए जिसमें लाइबिलिटी क्रिएट हो जाए.
गवर्नमेंट की लायबिलिटी क्रिएट हो यहाँ पर, यानी गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है तो गवर्नमेंट को वो फ्यूचर में रिटर्न भी करना पड़ेगा. एंड सेकेंड थिंग, द रिसिप्ट मस्ट कोजिस डिक्रीज इन एसेट्स, या गवर्नमेंट की एसेट डिक्रीज हो रहे होंगे. उसके लिए मैंने आप लोगों को बताया था सोर्स ऑफ कैपिटल रिसिप्ट, जैसे बोरोइंग, गवर्नमेंट ने बोरोइंग किया तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्या होगा, गवर्नमेंट की लाइबिलिटी क्रिएट हो रही होंगी. रिसिप्ट है, कैपिटल रिसिप्ट क्यों है, क्योंकि इन दिस सिचुएशन लाइबिलिटी क्रिएट इन द गवर्नमेंट. सो स्टूडेंट्स, वी हैव डिस्कस दीज थिंग्स, रिकवरी ऑफ लोन, डिस इन्वेस्टमेंट, स्मॉल सेविंग एंड प्रोविडेंट फंड एंड अदर डिपोजिट्स आर All of you, source of capital receipts. Reason क्या है, यहाँ पे मैंने note लिखा है, you can see, market borrowing, external assistance and small saving, provident funds and deposits are called capital receipts. Capital receipts हैं because they create liability. On the other hand, if we are talking about other hand, you can see disinvestment in public sector enterprise. Disinvestment means अपनी company के कुछ share government उसको sell कर देती है, तो it is known as reduce the assets of the government. I hope this is clear. Students, one more thing, I have explained difference or distinctness between revenue receipt and capital receipts. तो आप देख सकते हो क्या difference है दोनों में. The receipt which neither create liability, जो liability create नहीं कर रही है, और nor lead to reduction in assets, ये तो revenue receipt हो जाएगी. On the other hand, just इसका opposite करेंगे हम, the receipt which create liability or reduce financial assets are called capital receipts. So I hope these things you have to clear. And this is a revision. Then after we will discuss again next topic. Now budget and government expenditure. This is also we have explained in previous video, but I will also revision on this topic also. गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर कितने होंगे बेटा, सेम एज देयर आर टू टाइप ऑफ गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, दैट इज रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एज वेल एज कैपिटल एक्सपेंडिचर. बट एक्सपेंडिचर वी कैन कैटेगराइज इन डिफरेंट आल्सो, यू कैन से हेयर इट रेफर टू एस्टिमेट एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट ऑन डेवलपमेंटल एंड नॉन डेवलपमेंटल प्रोग्राम, प्लान एंड नॉन प्लान ड्यूरिंग द फिस्कल ईयर. ये क्लासिफाई कर रखा है उसने रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर एंड नॉन डेवलपमेंट, एंड लास्ट वन प्लान एक्सपेंडिचर एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर. सो स्टूडेंट्स, नाउ वी विल डिस्कस वन बाय वन. रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए आप लोगों को क्लियर होना चाहिए व्हाट डू यू मीन बाय रिवेन्यू रिसीप्ट एंड कैपिटल रिसीप्ट, बिकॉज इट इज रिलेटेड टू दिस. दिस इज रिलेटेड टू सेम एज दिस. So I hope you people can easily understand revenue expenditure refer to the expenditure that does not result in creation of assets to reduce liability. जैसे revenue receipt थी same as government का वो expenditure जिसमें government का वो expenditure जिसमें क्या हो रहा बेटा, revenue expenditure refer to the expenditure that does not result in creation any assets और रिड्यूस एनी लायबिलिटी. यानी इस सिचुएशन में गवर्नमेंट यहाँ पर खर्च भी कर रही है, ना ही तो गवर्नमेंट की यहाँ पर लायबिलिटी कम हो रही होगी उस पैसे को खर्च करने से, और ना ही गवर्नमेंट के एसेट्स क्रिएट हो रहे होंगे. यू कैन सी दिस एक्सपेंडिचर डज नॉट क्रिएट एसेट्स, डज नॉट क्रिएट एसेट्स ऑफ द गवर्नमेंट एंड डज नॉट कोजिस ए रिड्यूस और रिडक्शन इन लायबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट. एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए आप, ओल्ड एज पेंशन है, ओल्ड एज पेंशन इसमें इसका एग्जाम्पल हो सकता है. देन आप लोगों का ओल्ड एज पेंशन के साथ साथ यू कैन सी हेयर, यस ओल्ड एज पेंशन, देन आफ्टर सैलरी एंड स्कॉलरशिप, एक्सपेंडिचर ऑन एडमिनिस्ट्रेशन, डिफेंस एक्सेट्रा. सो स्टूडेंट, दीज द रिवेन्यू एक्सपेंडिचर बाय द गवर्नमेंट. वाई दिस इज रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, क्योंकि गवर्नमेंट बेटा इस पर खर्च कर रही है ओल्ड एज पेंशन पे, और गवर्नमेंट को डायरेक्टली कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है, ना ही तो गवर्नमेंट के एसेट्स इंक्रीज हो रहे हैं और ना ही गवर्नमेंट का खर्च यानी लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है. सो स्टूडेंट्स, आई होप दिस थिंग्स क्लियर. नेक्स्ट वन इज कैपिटल एक्सपेंडिचर. कैपिटल एक्सपेंडिचर रेफर टू द एक्सपेंडिचर which lead creation assets and reduce the liability. Just उसका उल्टा, यहाँ पर government का वो expenditure होगा जहाँ से create assets हो रहे होंगे government के, and causes of reduction in liability of the government, या government की liability जो है वो reduce हो रही होगी. So these known as capital expenditure.
नेक्स्ट वन फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या आ जाएगा बेटा, परचेज ऑफ पेमेंसी, कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम, स्टील प्लांट्स, रीपेमेंट ऑफ लोन, डिफेंस, कैपिटल परचेजिंग लैंड, यानी हर वो चीज जहां पे गवर्नमेंट को खर्च करने से उसके पास एसेट्स बढ़ रहे हो या गवर्नमेंट का कर्ज कम हो रहा हो। कर्ज कम को क्या बोलेंगे हम, कोजिस ए रिड्यूस इन लाइबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट या क्रिएशन एसेट्स ऑफ द गवर्नमेंट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट्स। नेक्स्ट वन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर एंड नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर। बेटा गवर्नमेंट के टोटल एक्सपेंडिचर को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर एंड नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर। यू कैन सी अगेन, मैंने आप लोगों को ये बताया था, यू कैन सी हेयर, यस, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर एंड नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर एंड प्लान एक्सपेंडिचर एंड नॉन प्लान एक्सपेंडिचर। सो दिस इज योर थ्री टाइप्स ऑफ एक्सपेंडिचर। टोटल गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर को हमने कैटेगराइज में डिवाइड कर रखा है, कुछ को रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल, डेवलपमेंटल, नॉन डेवलपमेंटल, प्लान एंड नॉन प्लान। वी हैव डिस्कस इन अर्लियर ऑल्सो दीज थिंग्स। सो इफ वी आर टॉकिंग अबाउट डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर इनकर्ड ऑन इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री, यानी कंट्री में जो भी इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट पे खर्च होता है, इट इज नोन एज डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर। इट रेफर टू ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफ द कंट्री, लाइक एक्सपेंडिचर ऑफ डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर पे जो गवर्नमेंट को डेवलपमेंट पे खर्च करना है, इंडस्ट्री पे करना है, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, हेल्थ, एजुकेशन एक्सेट्रा। दीज थिंग्स आर रिलेटेड टू डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर बिकॉज ऑन द एक्सपेंडिचर ऑफ दीज थिंग्स कंट्री विल डेवलप। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी फ्रेंड्स। जब भी गवर्नमेंट इन चीजों पे खर्च करेगी तो हमारी कंट्री डेवलप होगी, इसीलिए इसको किस कैटेगराइज में हमने रखा है, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट का वो एक्सपेंडिचर जो डेवलपमेंट करता है। नेक्स्ट वन इफ वी आर टॉकिंग अबाउट नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट के कुछ खर्च ऐसे भी हैं कि गवर्नमेंट को वो खर्च करने भी पड़ेंगे लेकिन वो डेवलपमेंट ना होकर नॉन डेवलपमेंट माना जाता है। लाइक नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर इज एक्सपेंडिचर ऑफ जनरल सर्विस ऑफ द गवर्नमेंट विच डू नॉट यूजुअली प्रमोट इकोनॉमिक डेवलपमेंट, यानी वो डेवलपमेंट नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल देखो, एक्सपेंडिचर ऑन एडमिनिस्ट्रेशन, यानी जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन पे गवर्नमेंट का खर्च है, डिफेंस पे खर्च है आर्मी पे, अब आपको लग रहा होगा कि सर वो नेसेसरी, इट इज नेसेसरी बट इट इज नॉट अ डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री, कंट्री का डेवलपमेंट नहीं कर सकता। जस्टिस, कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर करना, इतने सारे जज हैं, वकील हैं, उनकी सैलरी जो गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट को देनी होती है, तो उन दिस सिचुएशन में सब वो क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट का नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट्स। Like development expenditure and non-development expenditure, last point is plan expenditure and non-plan expenditure of the government. But if we are talking about plan expenditure is the expenditure to be, plan expenditure is the expenditure in which to be incurred during the year according with the plan of the कंट्री। फॉर एग्जाम्पल प्लान एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ या एजुकेशन, यानी ये सारा आपका वो एक्सपेंडिचर हो जाएगा जिस एक्सपेंडिचर में गवर्नमेंट ने पहले से डिसाइड कर रखा है। जैसे ही बजट पढ़ा फाइनेंस मिनिस्टर ने और उसने पहले ही प्लान कर रखा होगा कि वी विल एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ एजुकेशन, कि हम टोटल इतना हेल्थ पे एजुकेशन खर्च करेंगे, लॉ एंड ऑर्डर पे इतना मेंटेन करेंगे। सो दिस इज अकॉर्डिंग टू सेंट्रल अथॉरिटी प्लान। गेटिंग स्टूडेंट्स, नाउ वी विल डिस्कस और वी आर एबल टू डिस्कस ऑन नॉन प्लान एक्सपेंडिचर। नॉन प्लान एक्सपेंडिचर क्या हो जाएगा, वी हैव टू सी द अनदर, हियर इज, यस, नॉन प्लान एक्सपेंडिचर इट इज नॉन प्लान एक्सपेंडिचर रेफर टू द ऑल सच गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर विच आर नॉन प्लान। दिस इज अ की वर्ड, नॉन प्लान, जो गवर्नमेंट का प्लान नहीं है। फॉर एग्जाम्पल एक्सपेंडिचर एज ए रिलीफ टू अर्थक्यूक विक्टिम, सपोज दैट कंट्री में अर्थक्यूक आ गया तो पहले से प्लान थोड़ी था कि अर्थक्यूक आएगा हम उस पर उतना खर्च करेंगे, बट गवर्नमेंट को पता नहीं कितना करना पड़ जाए। एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस एक्सेट्रा, ड्यू टू फ्लड, सपोज दैट फ्लड आ गया, गवर्नमेंट को वहां पे हाउस पे खर्च करना पड़ रहा है, तो दीज थिंग्स रिलेटेड टू एक्सपेंडिचर। सो स्टूडेंट्स, दीज आर एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट विच हैव क्लियर। नाउ दिस इज योर न्यू टॉपिक, दैट इज टाइप्स ऑफ बजट, वी विल डिस्कस इन दिस वीडियोज टाइप्स ऑफ बजट। सो स्टूडेंट्स, हियर इज थ्री टाइप्स ऑफ बजट, दैट इज बैलेंस बजट, सरप्लस बजट, वेट अ सेकेंड, यस, बैलेंस बजट, सरप्लस बजट एंड डेफिसिट बजट। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, यू कैन सी हेयर फॉर्मूले इज मेंशन, दैट इज
बैलेंस बजट जितनी भी गवर्नमेंट की रिसिप्ट होगी, यानी एस्टिमेटेड गवर्नमेंट रिसिप्ट इक्वल एस्टिमेटेड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। इट इज़ वेरी सिंपल, गवर्नमेंट की रिसिप्ट अगर गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर के इक्वल होगी, इट इज़ नोन एज बैलेंस बजट। ऑन द अदर हैंड, इफ वी आर टॉकिंग अबाउट सरप्लस बजट, इन सरप्लस बजट एस्टिमेटेड गवर्नमेंट रिसिप्ट, यानी बेटा सरप्लस कितना होगा, गवर्नमेंट की जो रिसिप्ट है वो एस्टिमेटेड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर से ग्रेटर देन हो जाती है। वेरी सिंपल, अगर रिसिप्ट ग्रेटर देन होगी तो इट विल बी सरप्लस बजट। एंड लास्ट वन, डेफिसिट बजट, एस्टिमेटेड गवर्नमेंट रिसिप्ट लेस देन एस्टिमेटेड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। और वी कैन से जिस जब भी गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर उसकी अर्निंग से ज़्यादा हो रहा होगा तभी हम बोलेंगे दिस इज डेफिसिट बजट। सो स्टूडेंट्स, बैलेंस बजट एंड सरप्लस बजट ये तो कभी हमको पढ़ना ही नहीं होता क्योंकि इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती कंट्री में, बट डेफिसिट बजट एंड इट्स वेरियस मेजर इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो डेफिसिट बजट्स क्या होता है तो इसको आपको पढ़ना है और इसके टाइप्स कितने होते हैं। स्टूडेंट्स, बजटरी डेफिसिट इज डिफाइंड एज एक्सिस of total estimate expenditure over total estimate revenue. Very simple, यानी जब भी government का expenditure over हो जाएगा किससे, government के revenue से, it is known as deficit budget. I hope this is clear. When the government expenditure exceeds its revenue, you can see this is a definition or this is a keyword. When the government expenditure exceeds its revenue, it incur a budgetary deficit. ये budgetary deficit हो जाएगा। I hope this is clear बेटा। Budgetary deficit बेटा, there are three types of budgetary deficit you can say here. This is budgetary deficit, that is revenue deficit. First one revenue deficit, this is fiscal deficit and primary deficit. इन तीनों को आप पढ़ लोगे तो total तुम्हारा ये syllabus ही खत्म हो जाएगा इस chapter का। होते क्या है, detail में अभी पढ़ाता हूँ, सबके formula देखो, one marks में formula आ सकते हैं। formula क्या है, revenue deficit is equal to total revenue expenditure minus total revenue receipts. अब आप लोगों को total revenue expenditure पता होना चाहिए government कहाँ कहाँ पे करती है, यानी total revenue expenditure और total receipts कहाँ से होती है government को, APU people are learn. बट अगर आपको याद होगा total revenue receipt कहाँ से आएगी government की, tax and non-tax से। tax भी आपका divided था direct tax और indirect tax में, और non-tax में तो various things थी, like non-tax में क्या क्या था बेटा आप लोगों का, provident fund and other deposits, इसके अलावा non-tax में interest receive, profit और डिविडेंड, फीस, फाइन, पेनल्टी, गिफ्ट, डोनेशन, स्पेशल असिस्मेंट, एसचेट, दिस द नॉन टैक्स। तो वो सारा रिसिप्ट गवर्नमेंट का कम पड़ जाए एज कम्पेयर टू एक्सपेंडिचर से, तो इट इज नोन एज रिवेन्यू डेफिसिट। ऑन द अदर हैंड, फिस्कल डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट में टोटल एक्सपेंडिचर आ जाएगा। टोटल एक्सपेंडिचर का मतलब कितने एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट के, तीन मान लो आप, दो मान लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर, यानी टोटल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर माइनस टोटल रिसिप्ट। टोटल रिसिप्ट कौन कौन सी, रिवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट एक्सक्लूडिंग बोरोइंग। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, बोरोइंग हम छोड़ देंगे, क्यों छोड़ेंगे आई विल डिस्कस लेटर ऑन। एंड लास्ट वन इज प्राइमरी डेफिसिट इज इक्वल टू फिस्कल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट पेमेंट। सो स्टूडेंट, नाउ वी विल डिस्कस वन बाय वन एंड देन आफ्टर आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन वन। सो सबसे पहले रिवेन्यू डेफिसिट, बेटा रिवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, हेयर इज डेफिनेशन ऑफ रिवेन्यू डेफिसिट। रिवेन्यू डेफिसिट रेफर टू एक्सिस ऑफ रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ओवर रिवेन्यू रिसिप्ट ड्यूरिंग द गिविन फिस्कल ईयर। यहाँ पे डेफिनेशन भी है, फॉर्मूला, रिवेन्यू डेफिसिट इज इक्वल टू रिवेन्यू एक्सपेंडिचर माइनस रिवेन्यू रिसिप्ट। स्टूडेंट्स, बाय द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड। अब रिवेन्यू एक्सपेंडिचर को आपको इकट्ठा करना होगा तो रिवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या क्या हो जाएगा, इन रिवेन्यू एक्सपेंडिचर देयर आर टोटल कैपिटल रिवेन्यू एक्सपेंडिचर इज विच एक्सपेंडिचर नाइदर क्रिएट एनी एसेट्स और नोट रिडक्शन इन लाइबिलिटी। तो वो सारा एक्सपेंडिचर माइनस रिवेन्यू रिसिप्ट। अब आपको रिवेन्यू रिसिप्ट भी टुकड़ों में मिल सकती है, आपको उसको क्लियर करना होगा कि वाट इज रिवेन्यू रिसिप्ट, क्या क्या होती है रिवेन्यू रिसिप्ट। मैं एक बार फिर आपको बता रहा हूँ, टैक्स से जो मिल रहा है, टैक्स इज ऑल्सो डिवाइडेड टू पार्ट, डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, प्लस नॉन टैक्स से जो मिल रहा है। नॉन टैक्स में आपका गिफ्ट, डोनेशन, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो अर्न कर रहे हैं हम लोग, नेट रेट ऑफ इंटरेस्ट, देयर आर टू टाइप ऑफ रेट ऑफ इंटरेस्ट, हम पे भी करते हैं और रिसीव भी करते हैं, तो नेट इंटरेस्ट रिसीव
इट इज़ ए पार्ट ऑफ नॉन टैक्स रिवेन्यू, यानी जितने भी टैक्स रिवेन्यू आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोज में पढ़े थे वो अगर आपके एक्सपेंडिचर से कम हो जाते हैं तो इट इज नोन एज रिवेन्यू डेफिसिट। दिस इज द फॉर्मूला ऑफ रिवेन्यू डेफिसिट। आई थिंक एवरी चाइल्ड इज क्लियर। नाउ स्टूडेंट्स वी हैव टू डिस्कस दैट इम्प्लीकेशन ऑफ रिवेन्यू डेफिसिट। हमें इसके इम्प्लीकेशन पढ़ने होंगे। रिवेन्यू डेफिसिट पढ़ने से, रिवेन्यू डेफिसिट होने से क्या होता है, उसका इम्प्लीकेशन कंट्री पे क्या पड़ेगा, उससे क्या होगा कंट्री में, इन्फ्लेशन होगा, डिफ्लेशन होगा, और अगर ये डेफिसिट हो रहा है तो इट मीन्स ये पैसा कहाँ से आ रहा है, यानी गवर्नमेंट के खर्च यहाँ पे ज़्यादा हो रहे हैं, एक्सपेंडिचर ज़्यादा हैं एज कम्पेयर टू रिसिप्ट। सो दिस इज़ अ वेरी typical problem in this situation. So we have here is some implication of revenue deficit. That is first is revenue deficit. So revenue deficit measure government is negative contribution to domestic saving or dis-saving of government account. It means क्या हुआ बेटा, revenue deficit government की negative contribution to domestic savings हो रहा है। इस situation में government की dis-saving हो रही है और we can say government account जो है वो saving में से भी minus saving कर रहे हैं, आपका saving कुछ नहीं है government की। सेकेंड थिंग्स आ रहा है, इट टेल्स अस रिवेन्यू रिसिप्ट फॉल शॉर्ट ऑफ रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। वेरी सिंपल, ये क्या बता रहा है आपको कि जो रिवेन्यू रिसिप्ट हैं वो फॉल हो रहे हैं, किसकी कंपेयर में, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर की कंपेयर में, यानी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहा है। अभी कहाँ से आ रहा होगा, इट्स सिग्निफिकेंट दैट गवर्नमेंट हैज टू मेक अप फॉर फ्रॉम कैपिटल रिसिप्ट, यानी कहाँ से आ रहा होगा बेटा, इट मीन्स गवर्नमेंट कैपिटल रिसिप्ट से इसको पूरा कर रही होगी। कैपिटल रिसिप्ट तो बहुत दिक्कत होती है क्योंकि कैपिटल रिसिप्ट में या तो गवर्नमेंट बोरोइंग कर रही होगी या गवर्नमेंट की लाइबिलिटी क्रिएट हो रही होंगी अगर बोरोइंग कर रही होंगी, या गवर्नमेंट अपने एसेट्स को रिड्यूस कर रही होंगी, अपनी प्रॉपर्टी को सेल कर रही होंगी, गवर्नमेंट ने अपनी कंपनी के शेयर को सेल कर दिया होगा, इस डिसइन्वेस्टमेंट क्या होगा, तभी तो पैसा आया होगा, और वो पैसा गवर्नमेंट यहाँ पे कहाँ पे खर्च कर रही है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर पे। माइंड सेट करो, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है बेटा, गवर्नमेंट ऐसी जगह पैसा खर्च कर रही है, ना ही तो गवर्नमेंट की लाइबिलिटी कम हो रही है और ना ही गवर्नमेंट के एसेट्स क्रिएट हो रहे हैं। तो दिस इज अ टिपिकल सिचुएशन। इफ वी आर टॉकिंग अबाउट नेक्स्ट पॉइंट, इट मीन्स दैट रिवेन्यू डेफिसिट आइदर लीड टू इंक्रीज इन लाइबिलिटी, यानी जितना डेफिसिट होगा या तो लाइबिलिटी क्रिएट हो रही होगी, क्यों, क्योंकि सारा पैसा कहां से आ रहा है, वो कैपिटल रिसिप्ट में से, या तो इट मीन्स दैट रिवेन्यू डेफिसिट आइदर लीड्स टू इंक्रीजिंग इन लाइबिलिटी इन द फॉर्म ऑफ बोरोइंग या रिड्यूस इन द एसेट्स थ्रू सेल इन एसेट्स डिसइन्वेस्टमेंट। वेरी वेरी सिंपल है बेटा, इट मीन्स क्या कर रही है गवर्नमेंट भाई, या तो इस सिचुएशन में गवर्नमेंट ने रिवेन्यू डेफिसिट आइदर लीड्स टू इंक्रीज लाइबिलिटी, या तो लाइबिलिटी इंक्रीज हुई होगी, डेफिसिट हो रहा है रिवेन्यू, क्योंकि गवर्नमेंट कहाँ से खर्च कर रही होगी, ये कैपिटल रिसिप्ट से, या बोरोइंग कर रही होगी गवर्नमेंट, तो इस सिचुएशन में रिड्यूस एसेट्स हो रहे होंगे। नेक्स्ट वन, यूज ऑफ कैपिटल रिसिप्ट फॉर मीटिंग द एक्स्ट्रा कंजप्शन एक्सपेंडिचर लीड टू एन इन्फ्लेशनरी सिचुएशन इन द इकोनॉमी। इट मीन्स हम लोगों ने क्या कर रखा है, गवर्नमेंट ने खर्च ज़्यादा कर रही है, गवर्नमेंट की अर्निंग तो कम हो रही है, रिवेन्यू रिसिप्ट तो कम है, गवर्नमेंट उधार लेके भी मार्केट में खर्च कर रही है, यानी एग्रीगेट डिमांड तो उतनी बढ़ती चली जाएगी, एग्रीगेट सप्लाई उतनी हो नहीं रही है, तो ऑटोमेटिकली वो किसको क्रिएट करेगा, इन्फ्लेशनरी सिचुएशन को। दिस इज क्रिएट अ इन्फ्लेशनरी सिचुएशन इन द इकोनॉमी। ये इन्फ्लेशनरी सिचुएशन किसने क्रिएट की बेटा, इट इज लीड टू रिवेन्यू डेफिसिट। नेक्स्ट वन, हायर बोरोइंग वुड इंक्रीज द फ्यूचर बर्डन टू रीपे द लोन अमाउंट ऑफ द इंटरेस्ट पेमेंट। जितना हम बोरोइंग करेंगे, कैपिटल रिसिप्ट कर रहे हैं हम, जितना हम बोरोइंग करेंगे फ्यूचर में हमें वो ज़्यादा से ज़्यादा पे करना होगा। आई होप दिस इज क्लियर। सो स्टूडेंट्स दिस इज द रिवेन्यू डेफिसिट। नॉर्मली आपको डेफिनेशन आनी चाहिए होता क्या है और उसका इम्प्लीकेशन कंट्री में, उसका क्या इम्प्लीकेशन होगा। एंड लास्ट वन, मेजर टू रिड्यूस रिवेन्यू डेफिसिट, इसको कैसे कम किया जा सकता है, सिंपल है, देर आर टू पार्ट, दैट इज रिड्यूस एक्सपेंडिचर, यानी गवर्नमेंट को अपने एक तो एक्सपेंडिचर कम करने चाहिए, कौन से एक्सपेंडिचर, वो भी जो भी गवर्नमेंट अनप्रोडक्टिव वर्क पे कर रही है, अननेसेसरी एक्सपेंडिचर जो गवर्नमेंट के हो रहे हैं, लाइक देखो सोशल वेलफेयर के काम को हम अननेसेसरी तो नहीं बोल सकते, बट गवर्नमेंट को अपने एक्सपेंडिचर कम करने चाहिए, लाइक सब्सिडी गवर्नमेंट ग्रांट कर रही है या गवर्नमेंट सैलरी इंक्रीज कर रही है, उनको डिक्रीज करना चाहिए इन द सिचुएशन ऑफ रिवेन्यू डेफिसिट। एज ए इकोनॉमिक्स स्टूडेंट वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट वट इज द प्रॉब्लम। हम ये नहीं कह सकते कि गवर्नमेंट अगर सैलरी कम कर दी तो इट इज़ अ प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन, बट एज ए इकोनॉमिक्स स्टूडेंट हमें तो समझना होगा ना, रिवेन्यू डेफिसिट गवर्नमेंट को कम करना पड़ेगा क्योंकि गवर्नमेंट की अर्निंग कम हो रही है और गवर्नमेंट का घाटा ज़्यादा हो रहा है, डेफिसिट मीन्स घाटा होता है। और लास्ट वन है इंक्रीजिंग इन रिवेन्यू, गवर्नमेंट को अपना रिवेन्यू इंक्रीज करना होगा, और रिवेन्यू कहाँ से इंक्रीज होगा बेटा, रिवेन्यू इंक्रीज होगा, गवर्नमेंट शुड इंक्रीज इट्स रिसिप्ट फ्रॉम, जहाँ से भी गवर्नमेंट की रिसिप्ट होंगी, रिवेन्यू रिसिप्ट कहाँ से आएंगी, या तो वेरियस सोर्स ऑफ टैक्स या नॉन टैक्स रिवेन्यू।
अगर गवर्नमेंट इनको इंक्रीज करेगी और अपने एक्सपेंडिचर को कम करेगी तो जो घाटा हो रहा है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट। सो स्टूडेंट्स दिस इज सफिशेंट फॉर टूडे। आई हैव एक्सप्लेन ओनली वन थिंग्स टूडे विच इज इम्पोर्टेंट। डेफिसिट बजट में जो इसकी थ्री पार्ट्स बताए हैं मैंने डेफिसिट बजट के आप लोगों को, दिस इज बजटरी डेफिसिट कैन बी थ्री पार्ट्स, दैट इज रिवेन्यू डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट एंड प्राइमरी डेफिसिट। सो टुडे वी विल डिस्कस ओनली रिवेन्यू डेफिसिट मैंने डिस्कस किया है, एंड टुमारो वी विल डिस्कस फिस्कल डेफिसिट एंड प्राइमरी डेफिसिट। सो स्टूडेंट्स आई हैव ऑलरेडी सेंड पीडीएफ इन ग्रुप यस्टरडे, सो यू पीपल डू इन योर नोटबुक एंड we can do in notebook, you have to do in notebook. And students, there are two topic in this chapter, that is fiscal deficit and primary deficit, which is cover tomorrow. So tomorrow is your, this unit is finished, then after day after tomorrow we will discuss next unit. So I hope this is clear to every students, and थैंक यू सो मच बेटा 12th क्लास। आई होप आप लोगों ने समझने की कोशिश की होगी। टुडे इज न्यू टेक्नोलॉजी से मैंने पढ़ाया, बिकॉज इट थियोटिकल चैप्टर है सारा। एंड सो थैंक यू सो मच 12th क्लास बेटा, थैंक यू।